So now we are going to start the new chapter, that is waves. Alright. So सबसे पहले let us try to understand what is a wave. Right. So आप लोग बताइए, ठीक है, एक एक करके. Okay. Let us see. तो बताइए what is a wave? Yes. आपने सुना है, वेव्स तो बहुत सुना है. तो व्हाट इज अ वेव अकॉर्डिंग टू यू? एनीबडी कैन टेल. सो व्हाट एवर यू फील अकॉर्डिंग टू यू, व्हाट इज अ वेव? आपने सुना तो बहुत है वेव, लेकिन कोई बोले सर वेव, दिस इज वेव, यू नो दिस इज वेव, बट व्हाट इज अ वेव एक्चुअली? यस, वेरी गुड, परफेक्ट. वेव इज अ, लेट अस राइट डाउन दिस पॉइंट, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. वो बोल रहा है कि वेव इज अ ट्रांसफर ऑफ एनर्जी विदाउट एक्चुअल ट्रांसफर ऑफ मीडियम. वेरी नाइस, परफेक्ट. So can you explain more about this? Can you give an example? You cannot give an example. See, just right now you are speaking. आप बोल रहे थे. तो आप जब बोल रहे थे, अगर आप बोलोगे 10-12 घंटे तो आप थक जाओगे ना. मतलब you are investing some energy. So you are transferring that energy. But that energy is being transferred through the medium. The medium does not get transferred. मतलब यहाँ के बीच में मेरे और आपके बीच में जो एयर मीडियम है वो खाली नहीं हो गया. हाँ, वो एयर मीडियम ट्रांसफर नहीं हो गया. आपने जो बोला वो एनर्जी ट्रांसफर हो गया. तो आप जो बोल रहे हो कि वेव इज अ ट्रांसफर ऑफ एनर्जी विदाउट ट्रांसफर ऑफ मीडियम, इट्स परफेक्ट, राइट? तो जो आप बोल रहे हो, तो यू आर क्रिएटिंग सम एनर्जी, राइट? तो यहाँ पे ऐसा भी हम लोग बोल सकते हैं, बैठ जाइए, कि वेव जो है बेसिकली इसको एक सिंपल टर्म हम लोग बोल सकते हैं कि इट इज अ डिस्टरबेंस. वेव्स क्या है? इट इज अ डिस्टरबेंस क्रिएटेड इन द मीडियम, राइट? जस्ट लाइक इन दिस क्लास वी हैव एयर मीडियम एंड आई एम स्पीकिंग, सो व्हाट आई एम डूइंग, आई एम डिस्टर्बिंग दिस मीडियम, राइट? सो आई हैव अ वोकल कॉर्ड और वहां पे वो क्या है, लैरिंग्स, राइट? जो वाइब्रेट करता है ऐसे. हाँ, जो हम लोग बोलते हैं टंग भी वाइब्रेट करता है और वो भी वाइब्रेट. तो पूरा एक जो है साउंड सिस्टम लगा हुआ है यहाँ, है कि नहीं? और हम जब बोलते हैं तो वहां से वो जो टंग है बेसिकली वो क्या करता है, एयर मीडियम को क्या करता है, डिस्टर्ब कर सकता है. आप मुंह बंद करके नहीं बोलते, एयर मीडियम उस कॉन्टेक्ट में आना चाहिए. मैं मुंह बंद करके बोलूंगा I cannot say, you understand? I have to open my mouth. A, B. The tongue has to vibrate the air medium. You understand? It has to disturb the air medium. Whatever you do, you are actually disturbing what? The air medium, and that disturbance propagates through the medium. The medium does not move. So how does this happen? So suppose, you know, if this marker, I have to send it to the last bench. So what is one way? That I pass it to her, she will pass it to the next student, then to the next student, then to the next student. Yes or no? Correct? So this is how it is done. It is done from one particle to another particle. Correct? Yes or no? So if I pass this marker to the student, right? The student does not move. What moves? Only the marker. If you give it to the next student, you pass it on. So see, this marker is traveling from one particle to another particle. One particle to another particle. The particle does not move. Right? This is how the disturbance propagates. And this is how the radiations propagate. You understand? So we'll talk that in thermodynamics. Okay. So this is how the sound wave is propagating. There are many, many particles in this air medium. So when I am speaking, the particles near to me, near to my mouth,
right? They are first getting disturbed, and then they disturb the near one particles, those near to them, and this way the particles, they disturb their nearby particles, and the disturbance propagates through the medium. That means the entire medium gets disturbed, you understand? But it does not get disturbed at once. पहले जो मेरे पास में जो मीडियम है वो डिस्टर्ब होता है, फिर उसके आगे वाला, फिर उसके आगे वाला, राइट? लेकिन क्लास में हमें ये चीज़ समझ में नहीं आता, क्यों? क्योंकि साउंड का स्पीड बहुत ज़्यादा है. साउंड का स्पीड कितना है? 332 मीटर पर सेकेंड. अब ये क्लासरूम कितना होगा? 10 मीटर्स, राइट? यानी इस क्लासरूम को कवर करने में साउंड कितना टाइम लगेगा? तो आप निकाल लो, 10 मीटर डिवाइड बाई 332, राइट? 1/33, मतलब 0.003 के आसपास. इट्स वेरी लेस, इट इज इन मिली सेकेंड्स. तो मिली सेकेंड्स में वी कैन नॉट अंडरस्टैंड दैट द साउंड इज ट्रैवलिंग. इन सच अ स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ टाइम वी कैन नॉट अंडरस्टैंड दैट द साउंड इज ट्रैवलिंग. हाँ, लेकिन अगर आप किसी पहाड़ पे जाओ, राइट, और वहां से आप अपने फ्रेंड का नाम चिल्लाओ, राइट, हाँ, फ्रेंड का नाम बोल रहा हूँ, ठीक है, आप अपने फ्रेंड का नाम चिल्लाओ, राइट, जैसे आपको कोई फ्रेंड है, मेरा कोई फ्रेंड है, मानो अनिकेत, मैं चिल्ला रहा हूँ अनिकेत जोर से, तो वो मुझे बहुत दर्द सुनाई देगा, है कि नहीं? क्या होगा? एको होगा. वो वहां जाएगा, रिवर्बरेशन होगा, टकरा जाएगा किसी और चट्टान से, किसी और क्लिफ से, राइट, दूसरे किसी ऑब्जेक्ट से जो बहुत दूर है. तो इसमें साउंड को ट्रैवल करने में टाइम लगा और आने में भी टाइम लगा, इसलिए मुझे वो दो बार तीन बार सुनाई दे रहे हैं. और अगर मल्टीपल रिफ्लेक्शन होंगे तो है कि नहीं, कोई वहां जाके चिल्लाएगा जूली जूली जूली, उसको कितने बार, बहुत बार सुनाई देगा उसको, है कि नहीं? तो ये जो है यहाँ पे क्लियरली सुनाई देगा, यहाँ पे क्लियरली क्यों सुनाई देगा? क्योंकि यहाँ पे बहुत लंबा डिस्टेंस है साउंड को ट्रैवल करने के लिए और टकरा के वापस आने के लिए. तो देयरफॉर कुछ सेकेंड्स लग सकते हैं, देयरफॉर वी कैन डिस्टिंग्विश, अदरवाइज वी कैन नॉट डिस्टिंग्विश. जैसे हमारे आंखें, हम लोग 10 फ्रेम्स पर सेकेंड देख सकते हैं, मैं डिस्टिंग्विश कर सकते हैं 10 फ्रेम से कम हो तो, पर 10 फ्रेम से ज़्यादा हो पर सेकेंड तो हम लोग डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते, उसी को वीडियो बोलते हैं, राइट? तो व्हाट इज अ वीडियो? वीडियो इज, वीडियो में क्या होता है, देयर आर मेनी फोटोग्राफ्स, बट वो फोटोग्राफ्स जो है बहुत जल्दी जल्दी अपीयर होते हैं, राइट? जैसे कोई अगर हीरो डांस कर रहा है, हाँ, उसका हाथ जा रहा है ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये ऐसे कम से कम 20-25 फोटोग्राफ्स हैं और वो एक के बाद एक आते, तो हमें क्या लगता है कि वो नाच रहा है, लेकिन एक्चुअली वो सिर्फ फोटोज हैं, राइट? तो वो 10 फ्रेम से सब ज़्यादा हो जाता है, यानी 10 फोटोग्राफ्स पर सेकेंड, तो हमें वो क्या लगता है, हमें लगता है कि वो एक वीडियो है. तो वैसे ही हमारा जो कान है वो भी, जैसे अभी आप नहीं डिस्टिंग्विश कर सकते कि जो आवाज़ गया रिफ्लेक्ट हो गया है, कि जो गया और उस वॉल पे टकरा के आया, उसमें फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड का अंतर है. तो आपको क्या लगता है, आपको लगता है कि नहीं ये एक ही चल रहा है, यहाँ पे कोई एको